नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मिलन और आप देख रही हो क्रेजी टेक मिलन। तो आज हम दिखाएंगे कि एक मोटर या टेबल फैन का मोटर का कनेक्शन कैसे बनता है। इसके साथ कैसे ये कैपेसिटर और टोटल कनेक्शन कैसे बनता है हम आपको दिखाएंगे। तो पहले ये वीडियो बनाने के पहले प्रैक्टिकल में बनाने के पहले हम थोड़ा डायग्राम के बारे में बताएंगे, ताकि आसानी होगा, आपको समझने में बहुत आसानी होगी। और ये कैसे वाइंडिंग कैसे क्या होता है ये भी हम डायग्राम के सहारे हम दिखाएंगे। और इसके सब 3 वायर हैं। इसके साथ 3 वायर रहता है और इसमें 2 वाइंडिंग रहता है, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग और एक रनिंग वाइंडिंग, जो कि रनिंग कॉइल और स्टार्टिंग कॉइल। और इसके बीच में एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो आप देख रहे हो। इधर से 2 फेज़ का वायर आ रहा है और ये बीच में एक रेगुलेटर लगा हुआ है। और इधर हमारे 2 ये स्टार्टिंग कॉइल और ये रनिंग कॉइल, और उसके बीच में रोटर रहता है। और इधर एक कैपेसिटर लगा हुआ रहता है, जो कि स्टार्टिंग कॉइल को ज़्यादा टॉर्क देने के लिए कैपेसिटर लगा रहता है। तो इसका काम क्या है, कैसे काम करता है और ये कनेक्शन कैसे होता है। इधर जो तीन वायर निकला हुआ है, एक रेड और एक येलो और एक ग्रीन, जो कि हमारे इधर येलो वाला वायर को हम ब्लू वायर से हम दिखाया कि येलो वाला पेन नहीं था, इसलिए तो इसका कनेक्शन हम दिखाने के पहले आपको ये अगर आपको कहाँ पर ये कलर कोड चेंज किया हुआ है, मतलब ये कलर अलग अलग दिया है, तो आप कैसे करोगे। ये तो हम दिखा दिया, लेकिन अगर कलर चेंज रहता है तो आपको ये मल्टीमीटर से आपको ये चेक करना पड़ता है। फिर मल्टीमीटर से चेक करके आपको ये ठीक करना होगा, कौन स्टार्टिंग कॉइल और कौन सा रनिंग कॉइल और कौन सा कॉमन। इसमें जो दिख रहा है ये कॉमन है और ये स्टार्टिंग कॉइल का वायर और ये रनिंग कॉइल का। तो हम पहले इसको चेक कर लेंगे, फिर भी हम पहले चेक कर लेंगे, फिर आपको आसानी होगा। और एक बात, ये जो स्टार्टिंग कॉइल और रनिंग कॉइल, इसके बीच में जो कॉमन वायर निकला है, ये कॉमन वायर बीच का होगा। मतलब इधर एक स्टार्टिंग कॉइल है, इधर एक रनिंग कॉइल, बीच में एक कॉमन वायर। मतलब ये अगर ये स्टार्टिंग कॉइल का एंड स्टार्टिंग कॉइल का एंड एक है और एक रनिंग का, और ये बीच में कॉमन का होगा। हम इसको चेक करेंगे। अगर जो टोटल को हम देखेंगे तो इसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, और बीच का इधर से देखेंगे तो थोड़ा कम होगा, और इधर भी थोड़ा कम होगा। मतलब जो कम से बीच का होगा वो कम होगा सबसे। तो चलिए हम अब इसको टेस्ट करते हैं, कैसे होता है टेस्ट देखते हैं। तो पहले हम इसका टेस्ट करेंगे ग्रीन और येलो को। ग्रीन और येलो तो इसमें आ रहे हैं 241, जो कि हमने नोट किया है पहले, 241 ग्रीन और येलो। अब ग्रीन और रेड को टेस्ट करते हैं। ग्रीन और रेड को टेस्ट करते हैं 220। और स्टार्टिंग कॉइल का जो रेजिस्टेंस होगा वो ज़्यादा होगा रनिंग कॉइल से। अब हम इसको करते हैं रेड और येलो को। रेड और येलो ये आ रहा है 218, जो कि ये तो हमने बताया था पहले ही। स्टार्टिंग कॉइल ये रहा स्टार्टिंग कॉइल, ये रनिंग कॉइल। स्टार्टिंग कॉइल का जो होगा वो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, और जो रनिंग कॉइल होगा उसका रेजिस्टेंस कम होगा। तो अब इसमें कैपेसिटर कहाँ लगाना है, कैपेसिटर लगाना है ये 2 ग्रीन और येलो के बीच में, ग्रीन और येलो के बीच में। और जो कॉमन होगा उसके बीच से जो रेड लगा है, इधर ये एक रेड और ये एक रेड, मतलब रेड कॉमन होगा। ये तो देख सकते हैं आप, क्योंकि ये ग्रीन और येलो दोनों का रेजिस्टेंस ज़्यादा आ रहा है ना। और इसमें भी कम आ रहा है और इसमें भी कम आ रहा है, मतलब रेड कॉमन हो गया, रेड कॉमन हो गया। तो अब क्या करना है, ये दोनों में कैपेसिटर देना है। इसमें ब्लैक जो कॉमन वायर है, ये इसमें ब्लैक वायर हम जोड़ेंगे फैन का, ये ब्लैक वायर इसमें जोड़ेंगे, दोनों में कैपेसिटर लगाएंगे। और रेगुलेटर तो फैन में लगा हुआ है पहले से, तो अब हम इसको कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन का जोड़ते हैं, जो कि दिखा हुआ है रेड कॉमन है। तो सबसे पहले हम इस कॉमन वायर में हम ब्लैक वायर को जोड़ लेते हैं, बिना कुछ सोचे हुए कॉमन वायर में ब्लैक वायर को जोड़ लेते हैं।
अब उसके बाद जो दोनों ग्रीन और येलो, ग्रीन में एक कैपेसिटर का एक टर्मिनल और येलो में एक कैपेसिटर का टर्मिनल, इसको जोड़ लिया। और ये जो रेड बचा हुआ है मतलब फेज वायर, इसको हम इधर ग्रीन में जोड़ देंगे, स्टार्टिंग कॉइल में जोड़ लिया। हो गया। अब इसको अच्छे से टेप से इसमें टेप से हम जोड़ लेंगे, इंसुलेट कर लेंगे, क्योंकि शॉर्ट हो जाएगा तो कॉइल भी जल जाएगा। ठीक है, इसको छोड़ देते हैं। और हम ये मोटर को घुमाने के लिए एक टेप दे देते हैं, क्योंकि आपको पता चलेगा कि मोटर घूम रहा है ना। ठीक है, सबको पता चल जाए कि मोटर घूम रहा है। तो कनेक्शन पहले अब देख लेते हैं ठीक से, जो बताया था ग्रीन और येलो, इसका रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा आया था। मतलब ये दो एंड का, इधर का एंड इधर का एंड, बीच में दो कॉइल, तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा ही ना। दो कॉइल को हम एक साथ देख रहे हैं सीरीज़ में, तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। और इसमें ही हम कैपेसिटर को जोड़ेंगे, और इधर भी फेज़ वायर को भी इधर से जोड़ लिया। और जो बीच का जो वायर निकला कॉमन वायर, इसमें हम ब्लैक को जोड़ लिया, जो न्यूट्रल वायर को। अब हम इसको सप्लाई देते हैं। तो सप्लाई देने से पहले हम रेगुलेटर को थोड़ा ऑफ कर लेते हैं, फिर हम सप्लाई देते हैं। अब हम इसको रेगुलेटर को ऑन करते हैं, घूम रहा है, स्पीड बढ़ाते हैं इसका। अच्छा स्पीड दे रहा है ना। हाँ, तो यही था कनेक्शन। और अब इसको फैन में लगा देना है, और कुछ नहीं। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा और आपको कोई हेल्प में आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि हम आगे और भी वीडियो डालेंगे। और बेल घंटी को दबा देना। अब आप आगे हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे तो आपको पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा कि नया वीडियो आप देख पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही था। तो पहले हम इसको हटा लेते हैं। अब डायग्राम को अगर आपका ज़रूरत होगा, जिसको पता है पहले से, उसका कोई बात नहीं, वो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों।